अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, एसकेपी पिजन ट्राई में खुश आमदीद। वीवर्स, आज माशाल्लाह एक रोशन सुबह है और मौसम काफ़ी बदल चुका है। मौसम गर्मी से यकदम सर्दी की तरफ मूव हो गया है, जो जो है ना हमारे परिंदों के लिए बिल्कुल भी और हमारे बच्चों के लिए बिल्कुल भी फ़ायदा मंद नहीं है। वीवर्स, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है कि अल्लाह ताला की बारगाह में हम्दो सना पेश करें। चलिए मेरे साथ पढ़ें, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। उसके बाद हजूर सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद का नजराना पेश करते हैं। तो मेरे साथ वीवर्स पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व्यूवर्स, ये वीलॉग बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस वीलॉग में मैं आपको ये बताता हूँ कि अगर इंसान अपने जो रखे हुए परिंदे हैं आजकल के मौसम में उनसे ज़रा भी अगर गफलत बरतेगा तो उनको बिल्कुल इल्म नहीं है कि उनको कितना नुकसान हो सकता है। पर ये मैं बात इसलिए कह रहा हूँ कि मैं ये नुकसान उठा चुका हूँ और नहीं चाहता कि मेरे फॉलोअर्स, मेरे व्यूवर्स भी ये नुकसान उठाएं। ये व्यूवर्स होता है इंसान की गफलत की वजह से, गलती की वजह से ऐसा होता है कि हम अपने परिंदों की केयर नहीं करते। जिस वक्त उनको हमारी ज़रूरत होती है तो हम वहाँ पे नहीं होते, जिसकी वजह से हमें बाद नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो व्यूवर्स, ये आज का वीलॉग भी इसी के ऊपर ही है कि मेरी कौन सी ऐसी गफलत थी कि जिसकी वजह से मेरा बहुत अच्छा परिंदा ज़ाया हो गया। व्यूवर्स, आजकल जैसे आपको पता है कि मौसम सरमा है और ये इसका अख्ताम चल रहा है। तो मैंने कल धूप निकली थी, उससे पहले भी धूप थी और उससे पहले भी दो चार बारिशें हुई हैं। तो मेरे पास व्यूवर्स ये कमरा है, ये देखें, ये आपको ये कमरा है, इसके अंदर कबूतर है, ठीक है। तो मैंने इसके पीछे भी एक दरवाज़ा है, मैं आपको दिखाता हूँ व्यूवर्स। ये देखें, ये कुंडी लगी हुई है, ये इसको मैं खोलता हूँ, ठीक है। ये देखें व्यूवर्स, ये कबूतर पड़े हैं, ये पीछे भी एक दरवाज़ा है, तो ये सारे कबूतर हैं, ये आपको नज़र आ रहे हैं। ब्रीडिंग सेशन है आपका। तो व्यूवर, हुआ ये है कि मैंने ये जो पीछे वाला दरवाज़ा है इसका, ये वाला जो दरवाज़ा, इन दिनों में ये इसको बंद नहीं किया और वो पीछे खिड़कियाँ भी आपको नज़र आ रही हैं, उनमें से भी एक खोल दी क्योंकि इनकी हबस ज़्यादा होती है, मेरे मुताबिक काफ़ी ज़्यादा हो रही है। तो मैंने व्यूवर्स इसको खोल दिया। अच्छा व्यूवर्स, नुकसानदेह बात तो मैंने थोड़ी सी आपसे शेयर कर दी है, ठीक है, और आपको अंदाज़ा भी हो गया है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। अब फॉर एग्जाम्पल आपका बर्ड बीमार हो गया, आपको पता लग गया ये बीमार है, ठीक है, तो व्यूवर फ़ौरन मेडिकेशन की तरफ जाएं और उसका बेहतरीन इलाज करें। पहले उसको समझें कि इसको हुआ क्या है। हम लोगों को पता ही नहीं चलता कि जनाब इसको हुआ क्या है। जब इंसान बीमार होते हैं ना व्यूवर, उनको नज़ला लगता है तो लाजमी बात है कि उनका गला भी ख़राब हो जाता है, ठीक है। नज़ला, गला यानी कि नाक और उसके साथ गला पकड़ा जाता है, ठीक है। तो इस दोनों की वजह से फिर कहीं ना कहीं बुखार भी हो जाता है। तो परिंदा भी वीवर ऐसा ही है। अब मेरा जो परिंदा इस वक्त अल्लाह को प्यारा हुआ है, इसको मैंने देखा ना, जब इसकी हालत काफ़ी ख़राब थी, इसको आइज़ सोर आइज़ थी, आइज़ के अंदर से पानी आ रहा था और इसको नज़ला भी लगा हुआ था। नज़ला का मुझे अंदाज़ा नहीं हो सका क्योंकि असल में हुआ ये है कि इसका भाई बीमार था, उसकी आंखें ख़राब थी, तो मैंने उसकी मेडिकेशन की तो ये मुझे नज़र ही नहीं आया। जब मुझे ये नज़र आया तो इसको काफ़ी हैवी किस्म का नज़ला था, ठीक है। तो रात को मैंने इसको मेडिकेशन की है, यानी कि सुबह सुबह मेडिकेशन की है, तो ये थोड़ा सा काफ़ी इसने रिलीफ फील किया है। लेकिन रात को जब मैंने इसको मेडिकेशन की है तो इसका सांस भी अटक अटक के आ रहा था। मेडिकेशन तो मैंने अच्छी की है, लेकिन मसला ये है कि इसको बीमारी काफ़ी तगड़ी थी, इसका सांस काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रहा था, ठीक है, जिसकी वजह से इसकी जो है ना वो एक्सपायर हो गया जी।
तो वीवर इसकी एक्सपायरेशन मैं आपको बताता हूँ। मैंने इसको रखा हुआ है, ये देखें, ये इसको मैंने बड़े अदब के साथ एक साइड पे रख दिया है। मैं आपको दिखाता हूँ इसका व्यू, ये देखें व्यू व्यूअर्स, ये है जी वो, कैसा प्यारा बच्चा था ये, बहुत उड़ने वाला, पर इसका बड़ा जालम था व्यूअर्स, पर इसका बहुत ही आला था और कबूतर भी बहुत आला था। मैं इसका व्यू भी आपको करवाता हूँ, ये देखें। अभी मैं इसको साइड पे रख देता हूँ, यहाँ पे ऊपर, ये मैंने इसको अपने ये ऊपर रख दिया, ये आपको नज़र आ रहा है, ठीक है व्यूअर्स। ये हादसात हैं, ये होते रहते हैं। जिस किसी ने भी परिंदे रखे हैं उनको केयरफुल होना चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए जो मेडिसिन मैंने इसको इस तरह के मसाइल में जो समझता हूँ को देनी चाहिए, अगर किसी का परिंदा बीमार हो गया है, उसको नज़ला ज़ुकाम लगा है, ठीक है, तो फ़ौरन उसकी मेडिकेशन करें, और साथ जो भी मेडिकेशन करें उसके साथ पैनाडोल ज़रूर ऐड करें, ताकि उसका बुखार जो है ना वो भी साथ कवर हो जाए। तो व्यूअर्स टिप्स ये है आपके लिए कि कोई भी मेडिकेशन आपने करनी है, कोई भी मेडिसिन दें, फ्लेजल की गोली साथ ज़रूर ऐड करें। उसकी वजह ये है कि हम जो डोज देते हैं वो परिंदे छोटे होते हैं, उनको वो अफेक्ट करती है, तो नतीजा जन उसका मैदा भी ख़राब हो जाता है। तो जो फ्लेजल होती है वो मैदे को ख़राब नहीं होने देती। कोई भी मेडिकेशन करें फ्लेजल साथ ज़रूर ऐड करें, ठीक है, ये मेरी टिप है आपको। तो व्यूअर्स अब मैं कबूतर का आपको थोड़ा सा ओवरव्यू करवाता हूँ, ठीक है, और उसके बाद आपसे इजाज़त चाहता हूँ। तो चलिए कबूतर की तरफ चलते हैं। व्यूअर्स ये देखें जी, ये वो बच्चा था जिसको काफ़ी ज़्यादा अभी भी इसके मुंह से नज़ला नज़र आ रहा है। तो ये बेचारा सैकड़ों के अंदर बीमार हो गया, मेडिकेशन करने में देरी होगी ज़रा। ये देखें इसकी आंखें भी ख़राब थी, ठीक है, और व्यूअर्स इसका पर माशाल्लाह बहुत आला था, लेकिन अब क्या फ़ायदा। ये देखें कैसा ब्यूटीफुल इसका पर था। और व्यूअर्स उम्मीद है कि आपने वीलॉग में बताई गई बातें सारी समझ ली हैं, और आपने करना ये है कि अपने जो ब्रीडर्स पेयर हैं उनको ढांप के रखें इस जाते मौसम के अंदर। ये जो सर्दियों का एंड हो रहा है मौसम के अंदर, उसको आप ढांप के रखें, डायरेक्ट हवा मत लगने दें, क्योंकि अगर उनको डायरेक्ट हवा लग गई तो फिर वो बीमार हो जाएंगे, ठीक है। अगर वो बीमार हो गए और आपको पता ना चला तो फिर जो है ना बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि ये जो नज़ला ज़ुकाम बुखार होता है ये कबूतर को तोड़ के रख देता है। आपको पता है ये छोटी सी जान है, इनको बचाने के लिए फिर बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। मेरा बहुत अच्छा परिंदा ज़ाया हुआ है, मुझे जो तकलीफ़ है मैं नहीं चाहता कि मेरे व्यूवर्स उसका सामना करें। तो उम्मीद है व्यूवर्स आपने मेरी बातें ध्यान से गौर से सुननी है, ये भी ठीक है। तो आप इसको मद्देनज़र रखें और अपने कबूतरों को सेफ़ रखें। तो व्यूवर्स मिलते हैं नेक्स्ट किसी और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।